रहेगा भाई सोनालिका 750 RX। इसका परफॉर्मेंस देखियो क्या। वो भाई आ गया बालू हॉर्स नीला घोड़ा सोनालिका 750। टायर टूर सब गोल है। इसका परफॉर्मेंस देखियो भाई साहब। जेसीबी में भी धुएं कटवाए दिए भाई। सोनालिका 750 है गायू। यहाँ को होगा भाई साहब, वो भी हो रास्ता देख लियो। करेक्ट चढ़ाई है यहाँ और देखियो कि उसका परफॉर्मेंस कैसी देगी नीला घोड़ा। चल दिया भाई नीला घोड़ा वहाँ तो लेकर। गजब की परफॉर्मेंस भाई। गजब की भाई, गजब की परफॉर्मेंस दी ट्रैक्टर ने। इस रास्ते में भाई 744 फंस का गया। 960 और 750 सोनालिका छोरा 960 सोनालिका 750 पास गया बस इस रास्ते पर को। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को देखो और मजा लो और बताओ।